अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मिस्टर सहावत यूट्यूब चैनल च दोस्तों अज असां LCD ठीक करनी है। दोस्तों LCD ये मसला वह आ रहा है कि आवाज़ नहीं दे रही है। मैं कनैक्शन वगैरह कर लए हुए ने, वेख ले कनैक्शन हो गए हुए ने। मैं ज़रा पावर देना वासू तो तुहानूं सब तो पहला मैं फाल्ट चैक करवा लवां इनू की फाल्ट है। मैं पावर दे दी है तो LCD साड़ी ऑन हो गई हुई है। तो मैं USB नाल कनैक्ट की हुई है। वेख लो USB अगे शो हो रही है, USB कनैक्ट है। मैं कोई म्यूजिक लाना वा, म्यूजिक ला के तुहानूं सब तो पहला मैं आवाज़ चैक करवाना वा कि आवाज़ किंज आ रही है तो कितनी सारी आ रही है। तो नाल तुहानूं मैं स्पीकर तो भी चैक करवाना वा। दोस्तों मैं म्यूजिक ला दिता है तो यह स्पीकर है, बिल्कुल ओके स्पीकर है। वेख लो स्पीकर बिल्कुल आवाज़ नहीं दे रहा है, आवाज़ नहीं ज़रा भी नहीं है। तो क्यों नहीं है? यह सिर्फ कस्टमर की बेवकूफ़ी की वजह तो आवाज़ नहीं आई है, क्योंकि उन्हें यह तारां कट के स्पीकर खराब होए सन। मैं तुहानूं स्पीकर के कनैक्शन भी विखाना वा। वेख आवाज़ बिल्कुल मैं 100 ते की हुई है पर आवाज़ आ नहीं रही है, बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही है। मैं तुहानूं स्पीकर भी चैक करवाना वा कि स्पीकर के कनैक्शन की वजह तो मसला आया वे। दोस्तों मैं कनैक्शन कर दिते हुए ने विच। वेखिया सिर्फ स्पीकर ज़रा खिजे सन तो कस्टमर ने की किया वे तारां कट के बाहर कोई होर अलहदा स्पीकर लाण लगा सी ते ओह किहड़ा अलहदा स्पीकर लाया सूं ते उहदी वजह तो इहदे IC खराब हो गए हुए ने। ते उहने अगे होर मैनूं दस्सिया कोई नहीं है। उन्हें ही आख्या भी जी आवाज़ दिंदा सी ठीक, असीं तारां कट्टियां ने कट के ते असीं स्पीकर बाहर लाण लगे हाँ, कोई होर स्पीकर सी असीं ओह लाण लगे तो इन्हें आवाज़ ही नहीं दित्ती है। दोनों साइडां ते आवाज़ ही नहीं आई है। तो हुण मैं कड्ढना वा कार्ड नूं बाहर, इह विच 2 IC ने, IC दोनों ही खराब हो गए ने। हुण मैं कार्ड नूं बाहर कढ़ के तुहानूं फिर दोबारा चैक करवाना वा। दोस्तों मैं कार्ड कढ़ लिया है बाहर। वेख यह कार्ड का नंबर है CV110AL। यह दोनों IC ने 5 वोल्ट के चलते हैं IC, 5 वोल्ट IC ने तो दोनों ही IC खराब हो गए हुए हैं। दोनों बिल्कुल IC खराब ने। तो मैं हुण इन्हां सिर्फ चेंज ही करना वे तो चेंज करके तो फिर तुहानूं मैं विखावां दा भी। तो नाले मैं जिहड़ी इत्थे एक चिप लानी है वही मैं तुहानूं विखाना वा कि इत्थे मैं चिप लानी है, क्योंकि मेरे को ऐले तो IC है ही नहीं है। तो यह चिप है जिहड़ी मैं इत्थे फिट करनी है। यह 5 वोल्ट वाला एंपलीफायर है, यह भी 5 वोल्ट वाला भी। तो साढ़े इहदे कनैक्शन किहड़े ने मैं तुहानूं कनैक्शन विखा लवां किहड़े ने कनैक्शन ने। यह दोस्तों कनैक्शन है असां इत्थों लैफ्ट राइट इन देनी है। तो यह साढ़ा 5 वोल्ट वाला वे, इत्थों 5 वोल्ट की सप्लाई देनी है। तो साढ़े जिहड़े दूसरे कनैक्शन ने इधर असां स्पीकर वाले कनैक्शन करने ने। यह साढ़े लैफ्ट राइट स्पीकर वाले कनैक्शन ने, असां इत्थे स्पीकर वाले कनैक्शन करने ने। मैं हुण ज़रा IC ख़त्म कर लवां। दोस्तों मैं IC पट लवां, सारे दोनों IC खत्म हो गए। एक मैं IC पट लिया मैं दूसरा IC पट लवां, क्योंकि दोनों साइड आवाज़ नहीं आ रही है। सारे दोनों स्पीकर खराब हो गए। सॉरी दोनों साइड IC खराब सन, इधर वाली साइड दोनों साइड आवाज़ नहीं आ रही है। मैं IC दोनों कर देने, मैं चिप लानी है तो मैं खाना सब तो दोस्तों देख लो जी, मैं दोनों IC रिमूव कर देते हैं। देख ले IC दो मैं कर देते हैं। एक मैं चिप लानी है दोस्तों चिप पे एंड मैं कनेक्शन कर लवां, कनेक्शन करके सारे क्लियर करके फिर मैं खाना है किस तरह करके मैं कनेक्शन भी किए ने। दोस्तों मैं जल्दी मैं कनेक्शन करना कनेक्शन करके तार वगैरह लगा के फिर मैं खाना है किस तरह करके कनेक्शन करने बिल्कुल आसानी नाल चिप ला सकते हैं। छोटा एंपलीफायर सर्किट है इन्हें आसानी नाल ला देने। दोस्तों मेरे तार लग चुके हैं तो मेरे कनेक्शन मुकम्मल हो गए तो मैं उसे खाना है कि किस तरह करके मैं कनेक्शन भी किए ने। तो मैं कनेक्शन कर लेने दोस्तों मेरे कनेक्शन हो गए तो मैं दूसरा कनेक्शन कर लूँगा, इतना सारा कनेक्शन कर लूँगा फिर मैं कनेक्शन भी करना किस तरह करके आसानी नाल कनेक्शन कर देंगे। बिल्कुल आसानी नाल नाड़ी बंदे को ठीक है एक एवरी एक बिल्कुल आसानी नाल कनेक्शन कर देंगे। दोस्तों सारे कनेक्शन में स्पीकर ऐसा है 5 वोल्ट सप्लाई है, इतना 5 वोल्ट सप्लाई देनी है ऐसा लेफ्ट राइट वाले मैं जरा फिट कर लूँगा। फिट करके फिर मैं खाना है किस तरह करके कनेक्शन मैं सर्किट किए ने। दोस्तों मैं जल्दी कनेक्शन कर लूँगा। दोस्तों कनेक्शन कर लूँगा। कनैक्शन हो गए मेरे बिल्कुल। मेरे सिर्फ 2 लैफ्ट राइट वाले इन वाले कनैक्शन रह गए ने। वेख लिया दे यह मेरी ग्राउंड पॉइंट है मेरा। उस तो बाद मैं 5 मिनट सप्लाई दी है। तो साढ़े जो दूसरे पॉइंट ने साढ़े स्पीकर ने जी साढ़े इतने क्लंप लगता वे इतने ग्रिप लगते उन्हें कनैक्शन स्पीकर वाले ने और मैं कर दिते हैं। यह लैफ्ट राइट वाले ने सिर्फ यह मैं कितने करने ने मैं तुहानूं विखाना वा मैं किहड़ी जगह करने ने। मैं इस पॉइंट नहीं कर लगा, मैं सिर्फ इत्थे हैंड फ्री वाले जैक ते कर देने ने। जिहड़ा हैंड फ्री जिहड़ा एयरफोन उत्ते लिखिया भी होवे एयरफोन दे मैं लैफ्ट राइट वाले हल कर दिते ने। वेख लो जी कनैक्शन मेरे हो गए ने लैफ्ट राइट वाल। वेख लिया तो हुण बस मेरा काम की रह गया वे, मैं सिर्फ इहनूं फिट करना वा। फिट करके फिर मैं तुहानूं विखाना भी हाँ। हुण मैं ज़रा फिटिंग कर लवां। दोस्तों मैं फिट कर दिता है। वेख लिया फिटिंग साड़ी बिल्कुल क्लीयर हो गई है। यह साड़ा स्पीकर है जिहड़ा पहला आवाज़ नहीं सी दे रहा है तो हुण वेखने आ कि आवाज़ कितनी आउंदी है। वेख लिया फिलहाल कनैक्शन मैं मुकम्मल कर दिते हुए ने। कनैक्शन बिल्कुल क्लीयर ने। यह मेरा लैफ्ट राइट वाला सी जी असां इन दी है इनू एंपलीफायर नूं चलाने वास्ते असां इन दी है। मैं हुण पावर देना वासू तो तुहानूं चैक करवाने आ। दोस्तों मैं पावर दे दी है तो मैं इनू ऑन करना वा तो फिर
मैं USB ला लवां इनू, क्योंकि मैं USB नहीं लाई हुई है। मैं USB ला लवां, USB ला के फिर मैं कोई म्यूजिक लाना वा, तुहानू फिर आवाज़ भी चैक करवाना वा कि आवाज़ भी आई है कि नहीं आई है। दोस्तों साड़ी USB चल गई है, मैं हुण कोई म्यूजिक ला लवां। लो जी दोस्तों म्यूजिक चल गया, साड़ा म्यूजिक चल गया, साड़ी आवाज़ भी आ गई हुई है। देखो जी स्पीकर हुण काम कर रहा है दोस्तों, देखो बिल्कुल ओके, बिल्कुल दोस्तों साड़ा फॉल्ट सोल्व हो गया है। तो दोस्तों साड़ा मसला बिल्कुल निकल गया। अच्छा दोस्तों वीडियो अच्छी लगे वीडियो नू लाइक करना नहीं भूलना, चैनल सबसक्राइब कर लवेओ। मिलने आ नैक्सट वीडियो विच कोई और फाड़ लैके। ओके दोस्तों, खुदा हाफिज़।